এখনকার প্রাইম টাইম নিউজ নিয়ে আমি আছি আপনাদের সাথে সঞ্চিতা, আর আপনারা দেখছেন নিউজ বাংলা নেটওয়ার্ক। এখন খবর বিস্তারিত। বিধানসভা নির্বাচনের দোরগোড়ায় শাসক দলের মাথা ব্যথার সবচেয়ে বড় কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছে চাকুরিচ্যুত 10,323 জন শিক্ষক। বিকল্প কর্মসংস্থানের দাবিতে চাকুরিচ্যুতদের একাংশ সহসাই আন্দোলনে নামার আশঙ্কা। বৈঠক সেরে নিল আগরতলা টাউন হলে। সুপ্রিম কোর্টের রায়ে 31শে ডিসেম্বর চাকুরি হারাবে 10,323 জন শিক্ষক। তারপর রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা যে একেবারে ভেঙে পড়বে তার বলার অপেক্ষা রাখে না। তার উপর রাজ্য সরকার পাশে আছি থাকব বলে চাকুরিচ্যুতদের যে আশ্বাস দিয়েছিল সেই আশ্বাসকে বাস্তব রূপদান করতে গিয়ে পুনরায় সুপ্রিম কোর্টে ধাক্কা খেয়েছে রাজ্য সরকার। সুপ্রিম কোর্টের নির্দেশে 12,000 অশিক্ষক কর্মী নিয়োগ প্রক্রিয়াও থমকে গেছে। সামনেই আবার বিধানসভা নির্বাচন। গোদের উপর বিষ ফোড়ার ন্যায় নির্বাচনের পূর্বে রাস্তায় নামতে পারে চাকুরিচ্যুত শিক্ষকদের একাংশ। যতটুকু খবর এই নিয়ে তাদের মধ্যে প্রাথমিক আলোচনাও হয়ে গেছে। এরই মধ্যে শনিবার আগরতলা টাউন হলে চাকুরিচ্যুতদের একাংশ বৈঠক করে। বৈঠকে আলোচ্য বিষয় নিয়ে সংবাদ মাধ্যমের সামনে মুখ খুলতে নারাজ তারা। যতটুকু খবর এই শিক্ষকদের অধিকাংশের মতে তাদের বর্তমান পরিস্থিতির জন্য দায়ী রাজ্য সরকার। তারা যোগ্য বলেই রাজ্য সরকার কিংবা শিক্ষা দপ্তর তাদেরকে নিয়োগ করেছিল। ভুল যদি হয়ে থাকে তা রাজ্য সরকারের হয়েছে, তাই রাজ্য সরকারেরই তাদের দায়ভার নিতে হবে এবং তাদের বিকল্প কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করে দিতে হবে। প্রয়োজনে তারা আন্দোলনে নামার জন্য প্রস্তুত বলেও খবর। নির্বাচনের পূর্বে যদি চাকুরিচ্যুত বিক্ষুব্ধ শিক্ষকরা আন্দোলনের রাস্তায় নামে তাহলে রাজ্য সরকার যে বড় বেকায়দায় পড়ে যাবে তা বলাই বাহুল্য। এমতা অবস্থায় রাজ্য সরকার বকলমে শাসক দল কি কৌশল অবলম্বন করে সেটাই এখন দেখার বিষয়। আগরতলা প্রতিনিধি রিপোর্ট, নিউজ বাংলা। সাংবাদিক সুদীপ দত্ত ভৌমিকের নিহত হওয়ার 5 দিনের মাথায় তার বাড়িতে যান ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি বীরজিৎ সিনহা। সেখানে সাংবাদিক সুদীপ দত্ত ভৌমিকের প্রতি শ্রদ্ধা জানান তিনি। ঘটনার 5 দিনের মাথায় নিহত সাংবাদিক সুদীপ দত্ত ভৌমিকের বাড়িতে গেলেন প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি বীরজিৎ সিনহা। শনিবার দলীয় কর্মী সমর্থকদের সাথে নিয়ে তিনি নিহত সাংবাদিক সুদীপ দত্ত ভৌমিকের বাড়িতে যান। সাথে ছিল যুব কংগ্রেসের সভাপতি সুশান্ত চক্রবর্তী সহ আরো অনেকে। সেখানে গিয়ে বীরজিৎ সিনহা নিহত সাংবাদিক সুদীপ দত্ত ভৌমিকের প্রতি শ্রদ্ধা জানান। পাশাপাশি তিনি মৃতার পরিবার পরিজনদের সাথে কথা বলে তাদের প্রতি সমবেদনা জানান। পরে তিনি সংবাদ প্রতিনিধিদের মুখোমুখি হয়ে জানান ঘটনার সুষ্ঠু তদন্ত ও দোষীদের কঠোর শাস্তির জন্য দাবি জানানো হবে। পাশাপাশি মৃতার পরিবারকে আর্থিক সাহায্য প্রদানের জন্য প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে একটি প্রতিনিধি দল মুখ্যমন্ত্রীর সাথে দেখা করবে বলেও জানান তিনি। তদন্ত যেভাবে হোক সেটা যাতে সঠিক মানে ঘটনাটা উদ্ঘাটিত হয়ে যেতে একটা আইনের ব্যবস্থা নেই। এরপরে যে পরিবারে 3 জন বলতে না ভালো এবং স্ত্রী আছে তাদের প্রতি সম্প্রীতি জানাইয়া গভর্নমেন্ট থেকে যাতে একটা দায়িত্ব নেয় আর কি, তাহলে তো ছোটো ছোটো বাচ্চা কীভাবে পড়াশোনা করবে। তা আমরা ওইটা নিয়ে মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করার ইচ্ছা। আমরা দেখি একটা প্রতিনিধি দল সিপিনিসলে দেখা করব যাতে তাদের ফ্যামিলির ব্যাপারে একটা কম্পেনসেশন বা একটা। আগরতলা প্রতিনিধি রিপোর্ট, নিউজ বাংলা। সরকারি অফিসে সাংবাদিককে ডেকে নিয়ে গিয়ে খুন, ভারতবর্ষে এই ঘটনা প্রথমবার। কমান্ডেন্টের সাহস হতো না একজন সাংবাদিককে গুলি করে হত্যা করা, সরকারের মদত ছিল বলেই তা হয়েছে। এক সাংবাদিক সম্মেলন করে এমনই অভিযোগ করেন বিজেপি সর্বভারতীয় মুখপাত্র সম্বিত পাত্র। বিধানসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে 2 দিনের রাজ্য সফরে আসেন বিজেপি সর্বভারতীয় মুখপাত্র সম্বিত পাত্র। রাজ্য সফরে এসে তিনি একাধিক দলীয় কর্মসূচিতে অংশগ্রহণ করেন। এদিন সন্ধ্যায় প্রদেশ বিজেপি কার্যালয়ে তিনি এক সাংবাদিক সম্মেলনে মিলিত হন। সাংবাদিক সম্মেলন থেকে তিনি একের পর এক ইস্যুতে কাঠগড়ায় তুলেন রাজ্য সরকারকে। প্রথমে তিনি রাজ্যের বুকে পরপর সাংবাদিক হত্যার জন্য কাঠগড়ায় তুলেন রাজ্য সরকারকে। তিনি বলেন, সরকারি অফিসে সাংবাদিক হত্যা ভারতবর্ষে এই প্রথমবার। এই হত্যা নানান প্রশ্নের জন্ম দিয়েছে। একজন কমান্ডেন্টের সাহস হতো না একজন সাংবাদিককে হত্যার, যদি না রাজ্য সরকারের মদত না থাকত। ষড়যন্ত্র করেই হত্যা করা হয়েছে সাংবাদিক সুদীপ দত্ত ভৌমিককে। তিনি আরো বলেন, বহিরাজ্য সাংবাদিক গৌরী লঙ্কেশ যখন হত্যা হয়েছিল তখন মুখ্যমন্ত্রী রাস্তায় হেঁটেছিলেন, কিন্তু রাজ্যের বুকে যখন সাংবাদিক হত্যা হলো তখন কেন তিনি রাস্তায় হাঁটলেন না?
কেন তিনি ঘটনার সিবিআই তদন্ত দিতে নারাজ, সেই প্রশ্ন তোলেন সম্বিত পাত্র। ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরাকে অধ্যক্ষ মঞ্চ পে মৌজুদ ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা কে প্রভারী মাননীয় সুনীল দেওধর জি, আপ সবিকো বহুত নমস্কার। দেখিয়ে আজ কাজ মুদ্দা প্রেস কনফারেন্স কাজ মুখ্যত ভারত কে লোকতন্ত্র কাজ চৌথা স্তম্ভ জিসকে আপ সব হিসে হ্যাঁ, জিসকে কারণ ভারত কাজ চৌথা স্তম্ভ অর্থাৎ মিডিয়া হ্যাঁ। পহলে তো जो मीडिया कर्मी यहाँ मौजूद हैं, जो जर्नलिस्ट और पत्रकार यहाँ मौजूद हैं, जो टेलीविजन कर्मी यहाँ मौजूद हैं, मैं उनसे सहानुभूति दर्ज करता हूँ, उनके साथ खड़ा होने का वचन देता हूँ। क्योंकि जिस प्रकार से विगत कुछ महीनों के अंदर दो निर्भीक पत्रकारों की हत्या हुई है त्रिपुरा में, पहले शांतनु भौमिक की और उसके बाद चंद दिनों पहले सुदीप दत्तो भौमिक की, वह अपने आप में न केवल चिंताजनक है अपितु बहुत सारा प्रश्न उठाता है कि आखिर ये संभव कैसे है और आखिर हम कब तक चुप रहे। पत्रकार बंधुओं, मुझे तो लगता है ये भारतवर्ष में पहली बार हुआ है, ये भारतवर्ष में पहली बार हुआ है कि एक पत्रकार सुधीर दत्तो भौमिक, एक युवा पत्रकार, उसको सरकार अपने ठिकाने पर बुलाती है और गोली मारकर मार देती है। जिस प्रकार से त्रिपुरा राइफल्स, जिसका गठन हम सबके, आप सबके और त्रिपुरा के जन जन के सुरक्षा के लिए हुआ था, इंसर्जेंसी से त्रिपुरा को रोकने के लिए हुआ था, उस त्रिपुरा राइफल्स के एक कमांडेंट ने एक निर्भीक पत्रकार को बुलाकर अपने ही घर के देउड़ी के अंदर, अपने ही घर के अंदर सुधीर दत्तो भौमिक को मार दिया है, उसकी हत्या की है, यह बहुत प्रश्नों को जग उठा था। प्रश्न नंबर एक, मुझे जो मालूम पड़ा है कि हत्या करने के पश्चात बहुत समय तक विषयों को दबा के रखा गया, एसपी और एसडीएम इन सब ने षड्यंत्र रचा, इन सब ने किस प्रकार लीपा पोती की जाए और सच्चाई सामने ना आए, उस पर पूरी तरह से सोच विचार करने के बाद मामले को कैसे रफा दफा किया जाए, मुझे लगता है ब्लूप्रिंट तैयार कर ही लिया था। मगर यह तो शुक्र है कि कुछ ऐसे जवान मौजूद थे त्रिपुरा राइफल्स के प्रमाइसेस के अंदर, कैंपस के अंदर, कि सच वहां से लीक हो गया और आप सब ने एकमुश्त होकर आप सच को आगे बढ़ाने के लिए आगे आ गए, इसके लिए हम आपको धन्यवाद करते हैं। यह होता है कि आखिरकार एसपी और एसडीएम इस हत्या को दबाने की कोशिश क्यों कर रहे थे, आखिरकार एक कमांडेंट यह हत्या को अंजाम क्यों दे रहा था। बंधुओं, आप पत्रकार हैं, आप इस विषय को जानते हैं कि यह संभव ही नहीं है किसी राज्य में कि किसी पत्रकार की इस प्रकार से निर्ममता से पुलिस के दफ्तर में ही हत्या कर दी जाए जब तक कि सरकार का उसमें हाथ न हो। इफ द गवर्नमेंट इज नॉट कॉम्प्लिसेड, द एसपी, द एसडीएम एंड द कमांडेंट विल नॉट हैव दैट एनर्जी, विल नॉट हैव दैट अमाउंट ऑफ कॉन्फिडेंस टू किल अ जर्नलिस्ट। बट जिस प्रकार से ये पूरा षड्यंत्र को रचा गया है, मैं माननीय सरकार जी से आज मीडिया के माध्यम से यह सवाल पूछता हूं कि लोग दबे जुबान से ये बोल रहे हैं कि इसमें मानिक सरकार का भी हाथ है, क्योंकि अब तक जो बात सामने आया है वह यह कहा जा रहा है कि सुदीप दत्तो भौमिक के पास उस कमांडेंट के खिलाफ बहुत सारे सबूत थे, उसने कुछ विषय आर्टिकल्स करप्शन के और भ्रष्टाचार के उस कमांडेंट के खिलाफ लिखे थे। मगर मैं कहता हूं कि ये कमांडेंट हो या पुलिस, जब ये किसी को मारने पर उतर के आते हैं तो बहुत ही चलाकी से उसको अंजाम देते हैं, मगर जब इनके ऊपर सत्ता का आशीर्वाद होता है, जब इनको डायरेक्टली सत्ता कहती है कि निपटा देना है, छोड़ना नहीं है, इसकी इतनी हिम्मत कि ये सत्ता के खिलाफ लिखे, तब ये इस प्रकार का एनकाउंटर करते हैं कि अपने घर के अंदर गोली मारकर
अपने घर के अंदर गोली चलाकर पत्रकारों की हत्या करते हैं और सत्य को दबाते हैं। मैं आज माणिक सरकार जी से दो सवाल पूछता हूं। सवाल नंबर एक, माणिक बाबू, क्या ये सच है जो लोग कह रहे हैं कि आपने इन लोगों को जो षड्यंत्रकारी है उनको आशीर्वाद दिया हुआ है, उनको आपने यू हैव ब्लेस्ड देम, यू हैव प्रोटेक्टेड देम, यू हैव गिवन देम कवरेज, एंड दैट इज द रीजन एज टू व्हाई दीज पीपल आर नॉट फियरफुल, वो किसी भी हद तक गिरने को तैयार है। दूसरा प्रश्न जो मैं माणिक सरकार जी से पूछना चाहता हूं कि माणिक जी, मुझे बताया गया जब मैं त्रिपुरा में आया कि जब गौरी लंकेश जी की हत्या हुई थी, और मैं लेट मी एट द आउटसेट कंडेम द मर्डर ऑफ गौरी लंकेश, किसी भी पत्रकार, किसी भी व्यक्ति, किसी भी विचारधारा से जुड़ा किसी भी पत्रकार या व्यक्ति की हत्या होना वो उचित नहीं और हम सब उसके खिलाफ हैं। मगर जब गौरी लंकेश जी की हत्या हुई उस समय आप रोज त्रिपुरा के सड़कों पर कैंडल मार्च कर रहे, यह मुझे बताया गया कि रोज कभी कैंडल लेके लेफ्ट, कभी कैंडल लेके राइट, कभी कैंडल लेके इस दिशा में, कभी कैंडल लेके उस दिशा में आप न्याय की मांग करते हुए आगे बढ़ रहे। मगर जब त्रिपुरा के अपने बेटों की मृत्यु हुई, शांतनु भौमिक और सुदीप दत्तो भौमिक, तब अपने आप को त्रिपुरा का गार्डियन कहने वाला माणिक सरकार क्या अपने घर में एक कैंडल जलाया इनकी आत्मा की शांति के लिए? क्या एक दिया जलाया उसने त्रिपुरा के मूल निवासी इंदो भौमिक भाइयों के लिए? मैं पूछना चाहता हूं माणिक सरकार ने, आखिर आप सीबीआई की जांच की डिमांड गौरी लंकेश के लिए कर रहे थे, क्या आपने सीबीआई को यह भौमिक भाइयों की हत्या और खास करके सुदीप दत्तो भौमिक की हत्या को सीबीआई को सौंपा है? मैं चैलेंज करता हूं माणिक सरकार जी, आज शाम को इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आप में अगर हिम्मत है और सच के साथ खड़े हैं आप अगर पत्रकारों की रक्षा चाहते हैं तो आप बाहर आके तुरंत सीबीआई को यह पूरा मसला सौंपे, क्योंकि यू कैन नॉट हैव डबल स्टैंडर्ड्स, यू आर शोइंग डबल स्टैंडर्ड्स। You want CBI investigation for murder of one journalist, which is right. You have every right to demand CBI investigation, and investigation has been done there. But you don't want a CBI investigation for a boy from Tripura. अपने माटी के बच्चे के लिए इस प्रकार के सौतेला व्यवहार क्यों मालिक जी? इसलिए क्योंकि लोगों के मन में ये संशय है कहीं आप भी तो इन्वॉल्व नहीं है। लोग ये नबी जुबान से बात कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है माणिक बाबू कि सुदीप दत्तो भौमिक के पास कुछ ऐसे भी तथ्य थे जो सरकार के मुखिया अर्थात माणिक सरकार को कटघरे में खड़े करती? इसलिए लोग नबी जुबान में यह भी बोल रहे हैं कि यू योरसेल्फ मे बी कॉम्प्लिसिट इन दिस एंड दैट इज व्हाई यू आर गिविंग अ कवर फायरिंग टू व्हाटएवर हैज हैपेंड। এদিন রোজভেলি ইস্যুতেও সরাসরি মুখ্যমন্ত্রীর বিরুদ্ধে সুর চড়ান সম্বিত পাত্র। রাজ্যের বেহাল স্বাস্থ্য ব্যবস্থা নিয়েও তিনি রাজ্য সরকারকে কাঠগড়ায় তোলেন। আনোয়ারা হত্যাকাণ্ড ইস্যুতেও তিনি রাজ্য সরকারের বিরুদ্ধে সুর চড়ান। চৌথে স্তম্ভকে সাথ খড়ে হোনে কি হিম্মত দিখাই। দেখিয়ে আজ মে সোনামুরা জিলে মে গয়া থা, ওয়াহা মেনে ভারতীয় জনতা পার্টি যুবা মোর্চা ত্রিপুরা নে জো আয়োজন কিয়া থা, जो रैली की थी उसमें भाग लिया। जो मुख्य मुद्दा वहां के नौजवानों ने बताया वह बहुत ही चिंताजनक था, वह अनएम्प्लॉयमेंट का था कि किस प्रकार खुद धनपुर जो कि माणिक सरकार जी का कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहां से लगभग 50,000 लोग देश से बाहर नौकरी करते हैं। और मुझे यह भी मालूम पड़ा कि गोपाल दास नामक एक व्यक्ति जो सऊदी में नौकरी करता था और जिसको लगभग लगभग वहां एक हाउस अरेस्ट में रखा गया था, दयनीय स्थिति में था, उसके पास इतने भी पैसे नहीं थे और इस प्रकार की परिस्थिति नहीं थी कि वो अपने घर वापस आ सके। ये तो धन्य हो कि कुछ लोगों ने उसको ट्वीट किया और ट्वीट के कारण से भारत के एमईए ने सुषमा स्वराज जी की डिपार्टमेंट में उस पर तुरंत काम किया और आज गोपाल दास वापस आ पाया है। उन्हीं की कॉन्स्टिट्यूएंसी से कुछ लोग जो बाहर काम करते हैं अपने गांव वापस आने के लिए उनको अपनी किडनी बेचनी पड़ती है, दे हैव टू सेल देयर किडनी टू कम बैक टू देयर ओन बिलवड मदरलैंड त्रिपुरा।
धिक्कार है मानी सरकार जी, आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी से अगर आपके लोगों को अपने ही देश वापस आने के लिए एक तो आप नौकरी देते नहीं, आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोग पानी भरने के लिए दो दो चार चार किलोमीटर चलते हैं, अस्पताल आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी में है नहीं। सही कहा गया है, वेर एवर देर इज लेफ्ट देर इज नथिंग लेफ्ट ऑफ इकोनॉमी। जहां लेफ्ट होती है, जहां लेफ्ट की सरकार होती है, वहां इकोनॉमी और अर्थव्यवस्था होती ही नहीं है। देर इज नथिंग लेफ्ट ऑफ इकोनॉमी एंड हु बेस्ट कैन प्रूव इट देन मिस्टर मानिक सरकार इन हिज ओन कॉन्स्टिट्यूएंसी इन हिज ओन होम ट्रक टर्फ। तो आपके लोग बाहर जाते हैं, किडनी बेचना पड़ता है उनको घर आने के लिए, आपने ये डेवलपमेंट दिया। मैं मानिक सरकार जी से यह भी पूछना चाहता हूं कि एम्प्लॉयमेंट तो आपने दिया नहीं, मगर रोज वैली चिट फंड स्कैम में सबका ये कहना है कि यू आर डायरेक्टली इन्वॉल्व। क्या ये सच नहीं है मानिक सरकार जी कि रोज वैली पार्क को आप ही ने इनॉग्रेट किया, आपने बढ़ाई की आरवी पार्क में की, जो ये रोज वैली कंपनी है ये बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रही है, 700 करोड़ की कंपनी है, और जब ये रोज वैली कंपनी पकड़ी गई तो आपने सीबीआई को सुपुर्द नहीं किया। ये तो धन्य है कि हमारे अगल बगल बैठे हुए जो नेतागण हैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, इन्होंने आंदोलन किया तो उसके बाद एक लिस्ट आपने जारी की कि सीबीआई को सौंप दी गई है, मगर बंधुओं उस लिस्ट में तो आरवी कंपनी का नाम ही नहीं। बाद में मालूम पड़ा रोज वैली कंपनी का नाम नहीं था, बहुत बोला गया तो नाम ऐड किया गया, और आज मुझे बताया गया है 15,000 रुपए की लूट दिखाई दे। केवल 15,000 रुपए आरवी कंपनी ने लूटा था, इसलिए इतने बड़े हैं, इतने बड़े दिल के और इतने सचोट हैं मानिक सरकार जी की, उन्होंने उसे सीबीआई को सुपुर्द कर दिया कि 15,000 रुपए किसने लूट लिए। सीबीआई ने कहा यह तो दाना चुगने पर हम इन्वेस्टिगेशन करते नहीं है। मुझे यह भी बताया गया कि विधानसभा में जब बाद में सवाल पूछा गया कि आखिर कितने की लूट हुई थी, तो 98 करोड़ की लूट हुई थी 3 साल पहले बोला गया, और अब तो मंत्री जी कह रहे हैं 35,000 करोड़ की लूट हुई थी। भैया 35,000 करोड़ की लूट हुई थी, 98 करोड़ की 3 साल पहले बोल रहे थे, तो सीबीआई को अभी तक दिया क्यों नहीं है। दिस शोज दैट यू आर कॉम्प्लिसिट इंडिविजुअली। जब तक आप व्यक्तिगत रूप से जुड़े नहीं हैं, तब तक आप इस प्रकार से एक भ्रष्टाचार को बचाने की कोशिश नहीं करेंगे। देखिए एक श्वेत पत्र भी जारी किया, मंत्री जिम्मेदार है करप्शन के लिए। भैया दो का तो नाम हम जानते हैं, एक तो मुख्यमंत्री है, दूसरा डिगी जी है, बिजदारा वो है, बाकी तीन कौन है? ये बाकी तीन कौन है इस पर क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके माननीय सरकार जी बताएंगे? श्वेत पत्र तो जारी कर दिया। आपके अस्पतालों में मलेरिया के लिए यू सप्लाई स्पूरियस ड्रग्स एंड सच इज द कंडीशन ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इन त्रिपुरा टुडे दैट डॉक्टर्स डेयर नॉट स्टैंड टू स्पीक द ट्रुथ। डॉक्टर भी आज खड़े होकर सत्य नहीं बोल पा रहे थे, जो हकीकत है उसको बयान नहीं कर पा रहे थे कि अस्पतालों में मलेरिया की चिकित्सा के लिए नकली दवाई और वो दवाई भेजी जाती थी जिनसे मलेरिया की चिकित्सा नहीं हो सकती थी। न जाने कितने 100 त्रिपुरा के बालक मारे गए और लगभग 35,000 1% भाग जो त्रिपुरा के आबादी की है वो अस्पताल में मलेरिया के कारण भर्ती थी, और आप नकली दवाई दे रहे थे, और इस प्रकार आपने लोगों को निचोड़ के रखा हुआ है, उनके गले पर गरेबान पे आपकी हाथ है कि लोग सच बोलने से डर रहे हैं। यहां गवर्नमेंट नौकरियों में ही मैक्सिमम लोग हैं, जान के इस बात को बहुत कष्ट होता है कि आलम यह है कि दोज इन द गवर्नमेंट सर्विसेज आर स्टिल गेटिंग द फोर्थ पे कमीशन डिस्पाइट द फैक्ट कि गवर्नमेंट ने सब सैंक्शन किया है, केंद्र सरकार ने। एक तिहाई वेतन पे सरकारी कर्मचारी काम कर रहे हैं और डर के हकीकत बता नहीं पा रहे हैं। त्रिपुरा शुड हैव बीन अ स्टेट ऑफ जॉय बिकॉज इतनी हरियाली, इतनी प्रकृति, इतनी सुंदरता, अ प्लेस विच शुड हैव बीन अ स्टेट ऑफ जॉय हैज टुडे बीन रिड्यूस्ड इनटू अ स्टेट ऑफ भॉय। जॉय नहीं भॉय, मानिक सरकार ने जॉय नहीं दिया है, भय दिया है। इतने सुंदर राज्य को इन्होंने भयभीत करके रखा हुआ है। जितनी जनजाति यहां पर है, जो सुंदरता है त्रिपुरा, उनकी महिलाओं के साथ, उनकी बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहे हैं,
मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूं, मगर जिस प्रकार से मैं लिख के लाया हूं जनजातियों का नाम, मुरासिंग जनजाति, रियांग जनजाति, मोग जनजाति, और सबसे बड़ी बात अनबरा चौधरी के साथ जिस प्रकार से उसे पॉइजन करके मारा गया, ये सरकार सब कुछ जानते हुए चुप थी, मगर अंततः लोगों के कारण घुटना टेक कर बॉडी एग्ज्यूम करना पड़ा। मुझे लगता है कि बहुत कुछ ये सरकार छुपा के चल रही है। दिस गवर्नमेंट इज अ गवर्नमेंट ऑफ थ्री सीज। थ्री सी है क्राइम, करप्शन और कैद। कैद मतलब सबको, सबके फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को, इंक्लूडिंग चतुर्थ स्तंभ, इंक्लूडिंग द मीडिया, सभी के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को इस सरकार ने दबा के रखा हुआ है। ये क्राइम की सरकार है। यहां पर अगर दो भाई मोटरसाइकिल पर बैठकर जाते हैं और कहीं गलती से सीपीआईएम के ऑफिस के बाहर से निकल जाते हैं तो उनको मार दिया जाता है। यहां पे डेप्यूटी कमांडेंट बीएसएफ मंडल जी को मर्डर कर दिया जाता है और एक शब्द कॉन्डोलेंस का चीफ मिनिस्टर के पास नहीं होता है। तो स्वाभाविक रूप से, और आज मुझे बताया गया है कि कुछ बैंक के अधिकारियों को अगवा कर लिया गया, दे हैव बीन अबडक्टेड। रेप तो होता ही था, मर्डर तो यहां आम बात थी, पत्रकारों को गोली मार देना तो इनके रूटीन में आ गया था, अब अगवा भी होने लगे। हेंसफोर्थ द भारतीय जनता पार्टी विल नॉट कॉल मानिक सरकार गवर्नमेंट एज अ गवर्नमेंट। द मानिक सरकार गवर्नमेंट हैज हेंसफोर्थ रिड्यूस्ड इटसेल्फ इनटू एन ऑर्गेनाइज्ड सिंडिकेट। ये एक ऑर्गेनाइज्ड सिंडिकेट है, इट्स अ क्राइम ब्यूरो, अ क्राइम ब्यूरो व्हिच इज ऑर्गेनाइज्ड थ्रू कैडर्स, अ क्राइम ब्यूरो व्हिच हैज सप्रेस्ड एवरी काइंड ऑफ फंडामेंटल राइट ऑफ द पीपल ऑफ त्रिपुरा। आज से भारतीय जनता पार्टी त्रिपुरा के सरकार को सरकार नहीं कही, ये एक सिंडिकेट बन चुका है। और जिस प्रकार से सिंडिकेट को कंपनी के नाम से जाना जाता है, एक नया नामांकन होगा इसका, हमने डी कंपनी तो सुना था, आज से इसका नाम है एस कंपनी, सरकार कंपनी, एस कंपनी। ये एस कंपनी रेप, मर्डर, सप्रेशन, एबडक्शन, यह इनका धंधा बन चुका है। और आज हम ऐलान करते हैं कि इस सरकार को, इस सिंडिकेट को, इस एस कंपनी को त्रिपुरा की जनता उखाड़ फेंकेगी, इसको पूरी तरह से उखाड़ फेंकेगी, और भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता और त्रिपुरा का कोई भी नागरिक अब डरने वाला नहीं है। गोली चाहे किसी पत्रकार को मारने की धमकी हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हो। और मुझे यह भी बताया गया कि इनके नारे भी कैसे अजीब और गरीब है। इनके नारे हैं बीजेपी चामरा खोले दो मामरा तुले रहो, बीजेपी चामरा तुलने में हमरा, मतलब हमारा चमड़ा निकालने, कितना डेमोक्रेटिक है। और मार पे मार नो एफआईआर, कितना डेमोक्रेटिक, मार पे मार नो एफआईआर। ठीक कहते थे जो चीफ जस्टिस थे पहले, यहां दीपक गुप्ता साहब ठीक कहते थे, हाईएस्ट क्राइम रेट लोएस्ट कन्विक्शन, हाईएस्ट क्राइम रेट लोएस्ट कन्विक्शन। दिस इज द क्लासिक फीचर ऑफ एस कंपनी, दिस इज द क्लासिक फीचर ऑफ अ सिंडिकेट। ये जो ऑर्गेनाइज क्राइम के क्राइम ब्यूरो होते हैं उनके ये क्लासिक फीचर होते हैं, मार पे मार नो एफआईआर, और चमड़ा खींच लेंगे, जो सच बोलेगा उसका चमड़ा निकाल लेंगे। इस प्रकार की डेमोक्रेसी त्रिपुरा सुंदरी के त्रिपुरा को नहीं चाहिए, चमड़ा खींचने वाला नहीं। अगर चमड़े में किसी को एक खरोच भी आए, उसको रिपेयर करने वाला, उसको ठीक करने वाला, उसको आगे बढ़ाने वाला डेमोक्रेसी चाहिए। और इसीलिए बहुत हो गया मानिक सरकार, अब की बार मोदी सरकार। आने वाले समय में मोदी जी के नेतृत्व में, मोदी जी के विचारों के साथ त्रिपुरा में हम इस सरकार को उखाड़ फेंकेंगे और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। अगरतला प्रतिनिधि रिपोर्ट, न्यूज बांग्ला। নিয়ে নিচ্ছি একটি ছোট্ট বিজ্ঞাপন বিরতি, সঙ্গে থাকুন নিউজ বাংলার পর্দায়।
ধর্মনগরে এবার অত্যাধুনিক সাজে সেজে উঠল রংমহল বিবাহ ভবন এন্ড কনফারেন্স হল। এখানে বিবাহ অন্নপ্রাশন থেকে শুরু করে যে কোনো সামাজিক কাজে অত্যাধুনিক ও রুচিসম্মত সব ধরনের সুবিধা পাওয়া যাচ্ছে। কনফারেন্স হল এবং গাড়ি পার্কিং এর বিশেষ সুবিধা রয়েছে আমাদের রংমহলে। আমাদের ঠিকানা থানা রোড, ধর্মনগর, উত্তর ত্রিপুরা। যোগাযোগ 8733006474। মনে আছে ছোট্টবেলায় একবার নার্সারি স্কুলের ফ্যান্সি ড্রেস পার্টির জন্য আমার দীপাবলির রাত তোমার আলোয় করে উঠেছে ঝলমল, তোমার স্পর্শে হয়েছে আনন্দময়। আমার বিয়ের দিনে আমায় সাজিয়েছ মন ভরে, আমার অঙ্গে অঙ্গে তোমার ছোঁয়া আমায় সম্পূর্ণ করেছে। বিরতির পর 2018 বিধানসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে দলের রণকৌশল তৈরি করতে আগরতলা প্রেস ক্লাবে অনুষ্ঠিত হল আইএনপিটির কেন্দ্রীয় কমিটির সম্মেলন। সম্মেলনে উপস্থিত ছিলেন আইএনপিটি দলের সাধারণ সম্পাদক জগদীশ দেবর্মা। 2018 বিধানসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে নির্বাচনের রণকৌশল ঠিক করতে শনিবার আগরতলা প্রেস ক্লাবে অনুষ্ঠিত হল আইএনপিটির কেন্দ্রীয় কমিটির সম্মেলন। সম্মেলনে আইএনপিটির 22টি বিভাগীয় কমিটির নেতৃত্বরা উপস্থিত ছিল, পাশাপাশি দলের বিভিন্ন শাখা সংগঠনের নেতৃত্বরাও উপস্থিত ছিল। এই সম্মেলনের মাধ্যমে সম্প্রতি জাতীয় নির্বাচন কমিশন কর্তৃক আইএনপিটিকে প্রদত্ত প্রতীকের প্রকাশ করা হয়। সম্মেলনে উপস্থিত ছিলেন আইএনপিটি দলের সাধারণ সম্পাদক জগদীশ দেবর্মা, আইএনপিটি দলের সভাপতি বিজয় রাঙ্খল সহ অন্যান্যরা। মূলত মিশন 2018 দলের রণকৌশল ঠিক করতেই এই সম্মেলন বলে জানান আইএনপিটির সাধারণ সম্পাদক জগদীশ দেবর্মা। আগরতলা প্রতিনিধি রিপোর্ট, নিউজ বাংলা। কালীবাড়িতে গরুর মাথা রাখাকে কেন্দ্র করে উত্তেজনা, ঘটনা করিমগঞ্জের কালান এলাকায়। এর প্রতিবাদে জাতীয় সড়ক অবরোধ করলো হিন্দু সংগঠন। অবরোধ চলাকালীন গাড়ি ভাঙচুর সহ আহত কাটিগড়া থানার ওসি শঙ্কর মণ্ডল। কালাইন কালীবাড়িতে গরুর মাথা রাখাকে কেন্দ্র করে উত্তেজনা বিরাজ করছে। এই কালী মন্দিরটি বিধায়ক অমর জৈনের বাড়ির পাশে। ঘটনার প্রতিবাদে হিন্দু সংগঠন জাতীয় সড়ক অবরোধ করে। এই অবরোধ চলাকালে পুলিশের গাড়ি সহ বেশ কয়েকটি গাড়ি ভাঙচুর করা হয়। এতে আহত হন কাঠিগড়া থানার ওসি শঙ্কর মণ্ডল সহ প্রায় 10 জন মানুষ। পরিস্থিতিকে নিয়ন্ত্রণে আনতে পুলিশ সুপার বিশাল পুলিশ বাহিনী এবং CRPF নিয়ে ঘটনাস্থলে ছুটে আসেন। বর্তমানে পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে বলে জানা যায়। বাড়গ্রাম প্রতিনিধি রিপোর্ট, নিউজ বাংলা। আত্মীয়ের বাড়িতে বেড়াতে এসে নিখোঁজ হলো সম্পদ মালাকার নামে এক যুবক। ঘটনা করিমগঞ্জে। জানা যায় কুশিয়ারা নদীতে স্নান করতে গিয়ে নদীতে তলিয়ে যায় এই যুবক। যুবকের বাড়ি লামডিং। করিমগঞ্জে আত্মীয়ের বাড়িতে বেড়াতে এসে নিরুদ্দেশ হলো লামডিং এর এক যুবক। যুবকের নাম সম্পদ মালাকার। ঘটনার বিবরণে জানা যায় যে করিমগঞ্জ শহরের চোরবাজার এলাকায় এক আত্মীয়ের বাড়িতে বেড়াতে আসে সম্পদ মালাকার। আত্মীয় বাড়ি থেকে সে স্নান করতে গেছিল কুশিয়ারা নদীতে। সেখানে নদীতে পা পিছলে সে পড়ে যায় এবং তাকে আর খুঁজে পাওয়া যায়নি। আত্মীয় স্বজনের সাথে SDRF বাহিনীর লোক নদীতে তল্লাশি চালিয়ে সম্পদকে উদ্ধার করতে পারেনি। ঘটনাকে কেন্দ্র করে এলাকাতে ব্যাপক চাঞ্চল্য দেখা দিয়েছে। মানে তান্দে গড়ে খাইছে সবে, তো আমরা গড়েই স্নান করবো। আমরা গড়েই করছি সবে, গড়েই খুলি আমিও করবো। আমার দাদার কথা তাই নাই স্নান করা আসতে এসে নাতে আমি স্নান করার জন্য নদীতে এবার আমি দেখবো নদীকে আমি দাঁড়াই এই দেখুন কিন্তু নামতাম না স্নান করবো। তারপরে কয় না যে স্নান করবো আমি বাল্টি লই আমি নিজে আমি দাঁড়াই করবো আমি নিজে নামতাম না। তেলেগে বাল্টি মগ সব দোয়াইছি এখানে করাইছি কিন্তু তাই কই না নামি আর এরকম করিয়া তাই নাম তুই তো নাম দাঁড়াই স্নান করা এত হঠাৎ তুই দাদা সাদা তাই দাদা তো সাদা যাই তাই জানো না আমিও কইতে করিও না আমিও আমিও সাদা যাই না আমি নিজে দাঁড়াই করি আর তাই হঠাৎ তাই সাদা দেখি তাই না ওখানে দেখি আমার একটু দৌড়ো না আর তাই দৌড়াত গিয়া হাতটা ফিসে গেছে। করিমগঞ্জ প্রতিনিধি রিপোর্ট, নিউজ বাংলা। এখনকার মতো আমাদের প্রাইম টাইম নিউজ এ পর্যন্তই। আমাদের অন্যান্য অনুষ্ঠান দেখার জন্য চোখ রাখুন নিউজ বাংলার পর্দায়। খতম হো গয়া সব খতম হো গয়া। ওর ধরে আমার জিতে হুয়ে হ্যায় ও জাদা নেতা গিরি খতম হো গয়া।